दोस्तों क्या होगा हम एक बाइक के ऊपर रोड रोलर चला दे तो। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को किया है फेमस यूट्यूबर क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल ने, तो क्रेडिट उन्हीं का ही है। तो दोस्तों बाइक को रोड रोलर के सामने खड़ा कर देती है, फिर रोड रोलर को बाइक के ऊपर चढ़ा देती है। पहली बार रोड रोलर बाइक के ऊपर चढ़ नहीं पाया। फिर दो बार ट्राई कर लेते हैं और इसी बार दोस्तों आप देख सकती हो बाइक का क्या हालत हुई। दोस्तों इसी तरह एक्सपेरिमेंट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।